डियर स्टूडेंट्स, मैं स्टूडेंट हेल्पर चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। मैं आपके लिए साउंड आई लेकर आया हूं। आप मेरे साथ साथ बोलिए और इंग्लिश के शब्द वर्ड बनाने सीखिए। आओ अब शुरू करते हैं। साउंड ऑफ आई। IT इट। ID इड। IN इन। IM इम। IB इब। IP इप। IG इग। IX इक्स। IT इट। BIT बिट। CIT सिट। FIT फिट। HIT हिट। MIT मिट। SIT सिट। ID इड। BID बिड। DID डिड। HID हिड। KID किड। MID मिड। IN इन। FIN फिन। JIN जिन। PIN पिन। TIN टिन। WIN विन। IM इम। BIM बिम। HIM हिम। KIM किम। RIM रिम। SIM सिम। IB इब। BIB बिब। FIB फिब। HIB हिब। NIB निब। TIB टिब। IP इप। DIP डिप। JIP जिप। HIP हिप। TIP टिप। LIP लिप। IG इग। BIG बिग। DIG डिग। FIG फिग। PIG पिग। WIG विग। IX इक्स। DIX डिक्स। FIX फिक्स। JIX जिक्स। MIX मिक्स। SIX सिक्स। Thanks for watching. Please subscribe, like, comment and share. Thank you.